नमस्कार। मैं किरण आप सभी का अपने चैनल क्रेडल ऑफ जॉय में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको सर्दी जुकाम से बचने के कुछ आसान घरेलू नुस्खों के बारे में बताऊंगी जो कि बहुत ही कारगर हैं। एक गिलास गर्म पानी, 1 चम्मच एप्पल सीडर विनेगर, 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच नींबू का रस। अब हम बताएंगे अदरक का रस कैसे निकालते हैं। इसके लिए आप एक छोटा टुकड़ा अदरक धो के घिस लीजिए। घिसने के बाद उसे छन्नी में रख कर दबा कर चम्मच से दबाकर उसका रस निकाल लीजिए। आपका अदरक के रस को पानी में मिक्स कीजिए। अब आप 1 चम्मच एप्पल सीडर विनेगर पानी में डालिए। 1 चम्मच शहद पानी में मिक्स कीजिए। 1 चम्मच नींबू का रस उसमें मिला लीजिए। सबको अच्छे से चम्मच से मिला लीजिए। अब आपका ये मिरेकल ड्रिंक तैयार है। दूसरे नुस्खे के लिए आपको चाहिए तुलसी पत्ता, दालचीनी पाउडर, काली मिर्च पाउडर, शहद। ये काली मिर्च है, अदरक है और दालचीनी है। इसका आप पाउडर बना लेंगे। अब हम तुलसी पत्ते को एक खरल में डालकर पीस लेंगे। इसमें आप एक या 2 चम्मच पानी भी डाल सकती हैं। अब आप इसको छलनी में रखकर इसका रस निकाल लीजिए। इसमें अदरक का रस 1 चम्मच मिक्स कीजिए। 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर, 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 1 चम्मच शहद मिक्स कीजिए। इसे अच्छे से चम्मच से मिला लीजिए। अब आपका यह मिश्रण तैयार है। इसे आप आधे आधे चम्मच की क्वांटिटी में ले सकती हैं।